Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Muhammad Mustafa Javed and you are watching me on my channel right now, and today's vlog is all about Dajjal Simmental. And Dajjal Simmental right now standing at TS Cattle Farm. TS Cattle Farm located on Super Highway, ठीक है जी, जमील मेमन सोसाइटी के अंदर है। और माशाल्लाह से अभी आप मेरे शहज़ादे को खड़ा तो देख रहे होंगे, और ये बिल्कुल लाइव वीडियो है। और शहज़ादा मेरा भोला, मेरी जान, मैं हमेशा इससे बहुत राज़ी रहा हूँ क्योंकि बचपन से मैंने इसको पाला है। इस पर एक मेहनत है और इससे एक मोहब्बत है, और इसको एक मोहब्बत वाले के पास ही खड़ा कर दिया है जो इससे मोहब्बत करता है मेरी तरह। और इसको इंशाअल्लाह ताला अब हम घर पे लेके जाएंगे अपने, और अल्लाह ताला ने चाहा तो अल्लाह पाक हमारी कुर्बानी कबूल करेगा।